अस्सलाम वालेकुम, आई होप से डूइंग वेल। मैं हूँ आपको फ्रेंड मोहम्मद असद। तो गाइस आज हम आ चुके हैं बड़े महीनों के बाद। तो आज है हमारे घर फंक्शन। तो आज है हमारे सारे कज़न हमारे घर आए हैं। हम रात जागेंगे, हम पार्टी करेंगे, बड़ा ही मज़ा आएगा। और मैं भी रेडी हो चुका हूँ, मेरा भाई भी रेडी हो चुका है। और उससे पहले मैं आपको अपने भाई से मिलवा देता हूँ। तो गाइस ये है जी हुज़ैफा भैया की फ़ाइनल लुक। और गाइस अब ये आपको मेरी फाइनल लुक दिखाते हैं। और ये है मेरी फाइनल लुक। और गाइस अब हम आपको सारा सेटअप दिखा देते हैं। और ये है जी सारा सेटअप। टेबल्स, कुर्सियाँ लगी पड़ी हैं, वहाँ बाइक्स खड़ी हुई हैं, अंगीठी वगैरह का फुल इंतज़ाम है। इधर कुर्सियाँ लगी पड़ी हैं। हो भाई साहब, फुल्ली इंजॉय होने वाला है आज। तो गाइस यहाँ पर होगा बारबेक्यू। तो ये है जी अंगीठी। कुछ देर तक हम अपनी पार्टी भी शुरू कर देंगे, बड़ा ही मज़ा आएगा। आतिशबाजी करेंगे, अनार चलाएंगे, स्टिक्स होंगी और बड़ा ही मज़ा आएगा। तो जब हम बॉनफायर पार्टी शुरू करेंगे तब हम आपसे मिलेंगे। तो गाइस आ चुके हैं गोलगप्पे। ये है पानी, ये है चटनी और वो है वही। और यहाँ पे सलाद वगैरह पड़ा हुआ है। इधर तैयार हो रहे गोलगप्पे, इधर वापस पड़ी है। तो अब हम खाते हैं गोलगप्पे, फिर हम बारबेक्यू स्टार्ट करेंगे, बड़े मजा आएगा। गाइस फुल पार्टी का सीन है भाईजान, लड़के लड़के सारे खड़े हुए हैं। पार्टी का सीन फुल ऑन है और यहाँ पर गोलगप्पे तैयार हो रहे हैं जी, मजा आ जाएगा। गाइस इस वक्त पार्टी का सीन हो चुका है ऑन और इस वक्त असर को लग चुकी है बहुत ज़्यादा ठंड। इसकी सिचुएशन है कैसी हो रही है? पानी पिया, पानी इतना आपने खा भी लिया? मैंने तो अभी तक गोलगप्पे खाए ही नहीं है। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सिस्टम शुरू है। यार ठंडे इतने थे, चटनी इतनी ठंडी थी, बर्फ डाली हुई थी, पानी भी इतना ठंडा था, मुझे ठंड लग गई। असल में इसे ठंड इसलिए लग रही है कि इसने गोलगप्पे खा लिए हैं। चलो अब मैं भी ट्राई करता हूँ। ओ फिर दोबारा से असवद, फिर दोबारा से। तो गाइस ये देखिए कैंप फायर बना रहे हैं जी। चलो लकड़ियाँ जलाएंगे फिर। नहीं जाती है ये लकड़ी, कहीं छोड़ दे इसे, ये कहीं नहीं जाती। ये देखिए जी, ये इधर गिर जाएंगी। हाँ यार इसे ले आओ ना, वो ले आओ। यहाँ पर पेट्रोल आ चुका है। हाँ बहुत गिर जाएंगे, तो क्या हो रहा है जी? ये हाँ नीचे ही अब ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो। ओह लग गई आग। आप पहुंचा जिसमें से एक लगता जाएगा पीछे पीछे। इधर इधर ध्यान से। हाँ तो गाइस बारबेक्यू शुरू हो चुका है और अब हम आपको बारबेक्यू दिखाते हैं। हाय हाय हाय, बारबेक्यू शुरू हो चुका है, ये देखो जी। हाँ यार, हाय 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 हाय, खा लो जी। इस पे लगाने खा लें आप, खा लें। कपड़े बचाए यहाँ से, वो चिंगारियाँ ये देखिए मसाला लग रहा है, वाव। चलो वैसे घुमाते रहे। हाँ बस लोग घुमाते रहो। छोटा बारबेक्यू। नहीं वैसे वापस रख लेंगे। चाची सारे जल के राइफल शहीदों में नाम वो क्या कहते हैं, बस लगवा के हाथ लगवा के शहीदों में शामिल आया। ये तख्ती लगाने आया, बस वीडियो बनवाने आया। तो गाइस अब यहाँ पे न्यू प्रोग्राम स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पे जी उस्मान लगा रहा है सीखों पे बोटियाँ। हाँ भाई बताएं जी, कैसा एक्सपीरियंस है आपका? बस चल रहा है, मजा आ रहा है, एंजॉय कर रहे हो। क्या कर पहले कभी आपने लगाई हैं ऐसे बोटियाँ? हाँ बहुत दफा लगाई है। अच्छा सही सही। यहाँ पे जद्दी पुश्ती खा। और भी मास भाई क्या हाल है? ठीक है आप सभी से? ठीक है आप? तो माशाल्लाह। चलो चलो सारी पलटा दो, सारी पलटा दो। ध्यान से भी जलानी नहीं है, ये देखो ये जल रही है बोटी यहाँ से। सारी पलट गई हैं और नहीं जलती। हाँ पलट गई हैं। ये हमारे डॉक्टर साहब हैं जो कि यहाँ पे बोटियाँ इकट्ठी कर रहे हैं और आगे सर्व कर रहे हैं। लाजवाब।
और यहाँ पे बहुत ही मज़ा आ रहा है, बहुत इंजॉय कर रहे हैं सारे। कोई काम नहीं कर रहा, खाली मोबाइल लेके खड़ा है। मैं सिर्फ व्लॉग बना रहा हूँ यहाँ पे। मस्का लगा रहा हूँ, मस्का। ये भाई यहाँ पे सिर्फ ऑयल लगा रहे हैं इनको बोटियों हमने पे। स्पेशल लाहौर से बुलवाया है। हाँ बिल्कुल ऐसे ही, स्पेशल लाहौर से आए हैं, आज ही डेवो से आए हैं। बिल्कुल डेवो से नहीं, प्राइवेट जेट से। इतना आम हमारा शेफ थोड़ी है। स्पेशल हमने लाहौर से ऑर्डर पे मंगवाया है। टेमू से मंगवाया। गाइस देखें यहाँ पे बोटियाँ स्टार्ट हो रही हैं। यहाँ पे इन्हें ओ ये क्या हो रहा है यहाँ पे? भाई काम हो रहा है। यहाँ पे हमने आपको कहा कि आप बोटियाँ बनाओ, आप यहाँ पे बोटियाँ खाई जा रहे हो, तो बोटियाँ स्टार्ट हो रही हैं। भाई खसारा है यहाँ पे। 50 रुपए की बोटी। यार ये तो बड़ा महंगा शेफ है भाई 5 स्टार शेफ है। 5 स्टार शेफ है। ये जो बंदा है ना, ये हमने अभी अभी बुलवाया, लाहौर से अभी अभी आया। अभी अभी लैंडिंग हुई है डायरेक्ट यहीं पे हेलीकॉप्टर। हेलीकॉप्टर क्या? मैं लगा अभी चाचू दे रहे हैं ना, कहीं वापसी नहीं जाना। भाई फिर आएगा। क्या तो मैं नहीं जाता। अंदर तो है हमारे पास। हम डाइट पे हैं, सारे जिम बॉय हैं। मेरा पूरी डाइट। तो गाइस अब हमारा प्रोग्राम हो चुका है एंड अब इस वक्त अब सारे ताश खेलना शुरू कर दिए सारों ने। ये जी सारे बैठे हैं और इस वक्त सुबह के हो रहे हैं 4:32 और इस टाइम सारे अब ताश खेल रहे हैं, टाइम पास कर रहे हैं। सुबह जैसे ही नमाज का टाइम हो रहा है सारे नमाज पढ़ने जाएंगे। कौन सा चूज करेगा? तेरे पास 2 मैच एक है मेरे पास। जीत भी सकते हार भी सकते इसी बारी पे। हाँ दोनों वही कह रहा हूँ। कौन सा? चलो चलो एक नंबर उसके बाद। चलो चलो जल्दी करो, मैच फिनिश करो यार। एक खत्म करो इन्हें। जीत गया। जीत गया। ओ जीत गया, वाह क्या बात है, क्या बात है। 3 दफा नहीं आया, आ गया। फाइनली हमारे डॉक्टर साहब जीत चुके हैं। हार गए। और जीत गए। उजैर भैया हार गए। मैंने ही दे। चलो चलो जल्दी करो। मार है परियान। पता यार अब तो वो इतने हो गए यार। गलती से हुआ ना यार। खेलो। गलती से तेरे पास 2 मैं खेलूं। और कार्ड इतने सबर कर। अब मजा आएगा। सॉरी पिटला पड़ेगा। दिल है उसके बाद, दिल है उसके बाद। तो गाइस आज है नेक्स्ट डे और आज भी हमने बहुत मज़े किए। हमने स्टिक्स जलाई, स्काई शॉट्स वाली, हमने अनार चलाए और बड़ा ही मज़ा आया। और यार कल मैंने कलर स्मोक चलाया, मेरा हाथ ही जल गया और फिर हमें बड़ा ही मज़ा आया। तो ये है जी अब का सीन। अभी सारे खाना खा रहे हैं और उधर डेगे वगैरह पड़ी हुई है और अब हम आपको डेगे वगैरह भी दिखा देते हैं जी। ये देखिए जी, ओ एक देख तो खाली हुई पड़ी है। आय हाय हाय बिरयानी। गाइस खाना खाते हैं और हम आपको टेस्ट करके भी बताएं। तो गाइस अब आ चुका है खाना, तो अब हम खाना टेस्ट करते हैं। मजेदार, बहुत मजेदार। तो गाइस आज है नेक्स्ट डे। हम रात को इतना थक चुके थे और हम फ़ौरन ही सो गए थे। हमें बहुत मज़ा आया था, हमने बहुत इंजॉय किया था। बोनफायर पार्टी में भी हमें बड़ा मज़ा आया था और बीच बीच में मैं ज़रा गायब हो गया था। फिर वो बाकी व्लॉग मेरे भाई ने बनाया था। लेकिन जो भी कहूँ, मुझे और मेरे भाई को तो बड़ा ही मज़ा आया था।
हम रात को गए थे घूमने फिरने के लिए, बहुत मज़ा आया था। ऐसे ऐसे अच्छे अच्छे ब्लॉग्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो अब हम इस ब्लॉग को करते स्टॉप। तो ये था आज का हमारा ब्लॉग। उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक लाजमी कर दीजिएगा और हमारे चैनल उस वक्त ब्लॉग को सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा। मिलेंगे चल जात, अभी के लिए इजाज़त दी, अल्लाह हाफिज़।